हाय दोस्तों, मेरा नाम है अजिंक्य और आप देख रहे हैं एग्जाम साइको। दोस्तों बहुत ही शानदार ट्रेन की ट्रिक आज हम देखने वाले हैं। क्वेश्चन बहुत एग्जाम में पूछा जाता है। क्वेश्चन ये बेसिकली कह रहा है कि कितने टाइम में जो ट्रेन है ये इस इंसान को क्रॉस कर लेंगी। तो सिंपली हमें इसमें क्या करना है दोस्तों, ट्रेन की लेंथ को जो कि है 200, इसको हमें डिवाइड करना है ट्रेन की स्पीड से, वो है 36 किलोमीटर पर आवर। बट एक किलोमीटर पर आवर में है इसलिए हमें इसको मीटर पर सेकेंड के अंदर कन्वर्ट करना है। तो इसको हम डिवाइड मल्टीप्लाई करेंगे 5/18 से। तो इसका दोस्तों टोटल आंसर आ जाएगा 200/10, मतलब कितना आंसर आएगा दोस्तों 20। तो 20 सेकंड्स लगेंगे इस इंसान को क्रॉस करने के लिए। सेम क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है। कमेंट सेक्शन में इसका आंसर मुझे आप बता देना, और ट्रिक अच्छी लगे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, और दोस्तों के साथ अपने लाइक और शेयर जरूर कर देना।